एज यू गाइज नो कि इस चैनल पर लास्ट वीडियो अपलोड हुई है 6 महीने पहले और इन 6 महीनों में काफ़ी कुछ हुआ है जो कि मैं डॉक्यूमेंट करना चाहता हूँ। डॉक्यूमेंट इज इक्वल टू यूट्यूब पर कुछ पब्लिश करना जो लाइफ टाइम के लिए यहाँ यूट्यूब पर सेव रहे। डॉक्यूमेंट करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है? कोई DSLR कैमरा या कोई अच्छा स्मार्टफोन या कोई वेल इक्विप्ड सेटअप? नहीं, ये सारी चीज़ें बिल्कुल इम्पोर्टेंट नहीं है किसी भी चीज़ को डॉक्यूमेंट करने के लिए। जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, वो है बहुत सारा मूड। तो बात बस इतनी है कि अगर मूड हो तो ये कन्वर्सेशन डेली चलती है और अगर नहीं हो तो 5 महीने भी हो जाता है। तो सबसे फर्स्ट चीज़ जो मैं इस चैनल पर डॉक्यूमेंट करना चाहता हूँ वो है मेरा फर्स्ट DSLR कैमरा, जिससे अभी ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, Sony A7 II। इस कैमरे को डिलीवर होके 1 महीना हो चुका है, लेकिन वीडियो बन रही है अभी 1 महीने बाद। अगेन मूड। तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट करना चाहता हूँ वो है मेरा नया स्मार्टफोन, क्योंकि इसके साथ एक कहानी जुड़ी है और उस कहानी को जानने के लिए हमें जंप करना होगा हमारी अगली कहानी पर। ये हमारा एक जुगाड़ू आइडिया है जिससे हम लोग यहाँ पर सो रहे हैं और एक अच्छा खासा स्पेस बना लिया हम लोगों ने। देखो आप इस तरीके से OTT प्लेटफॉर्म्स पर अपनी फेवरेट सीरीज़ भी इंजॉय कर सकते हो। चाय। ओके, सो राइट नाउ वी हैव रीच्ड कसारा घाट और यहाँ से भी हमें और 3 घंटे करीब ट्रैवल करना है टू रीच आवर डेस्टिनेशन। Alright, so guys, यहाँ से सनराइज हो रहा है। As you can see, the light is coming behind the mountain. Right now it's 5:30 और 5:30 बजे ये माहौल है यहाँ पे। Good morning, India. We are in Sandan Valley. संदन वैली। हाँ, हमें तारे देखने थे लेकिन खैर सूरज ही सही। हमारा प्लान था स्टार गेजिंग करने का, बट हम बहुत ज़्यादा लेट हो गए क्योंकि हम लोग बॉम्बे से ही निकले थे अराउंड 11 o'clock रात में। भी हमें यहाँ पर पहुँचने में टाइम हो चुका है 7 o'clock। तो ऐसा तो नहीं है कि आना यहाँ पर वेस्ट हो गया, इट्स वर्थ। और यहाँ पर काफ़ी टूरिस्ट आते हैं जो कि कैंप लगाकर, टेंट लगाकर रहते हैं लेक साइड पे, विच इज़ अमेजिंग एक्सपीरियंस। बट नाउ वी आर गोइंग समवेयर जो कि एक काफ़ी इंटरेस्टिंग प्लेस है।
ऑलराइट, सो अभी जस्ट हम लोग बाहर आए वैली से, और जैसे आपने देखा इट वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस। और एज यू कैन सी यहाँ तक पानी था और काफ़ी मज़ा आया और माइंड ब्लोइंग। तो इस माइंड ब्लोइंग एक्सपीरियंस को एक्सपीरियंस करने के बाद बाहर आते ही हमारे दोस्तों ने हमें हमारी चीज़ें वापस कर दी और मैंने मोबाइल फ़ोन अपने पॉकेट में रख लिया, ये सोच कर के अब तो मैं पानी में नहीं हूँ। लेकिन मैं ये भूल चुका था कि पानी अभी भी मेरे कपड़ों में था, और ये मिस्टेक जब तक रियलाइज होती तब तक पानी ने उस फ़ोन में काफ़ी जगह बना लिया था। तो तभी हमने डिसाइड किया कि अब एक ऐसा फ़ोन लेने का वक्त आ चुका है जिसके साथ हम पानी में डुबकी भी मारे तब भी कुछ फर्क ना पड़े। तो देखो वो आ गया, देखो देखो वो आ गया। तो अब बस ये डिसाइड करना है कि डुबकी मारने का आ जाए। देखते हैं।